हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है बोया की तरफ से BY-M1 माइक, जो कि बहुत सारे यूट्यूबर्स यूज करते हैं और रेकमेंड भी करते हैं। अगर इतने सारे लोग इसको यूज़ कर रहे हैं और रेकमेंड भी कर रहे हैं, इसका मतलब इसमें ज़रूर कुछ खास बात है। तो आज हम एक्सपेरिमेंट करके देखेंगे कि बोया की तरफ से बना हुआ माइक और नॉर्मल माइक्रोफोन के बीच में क्या फ़र्क आता है। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले देख लेते हैं बॉक्स में क्या क्या है। बैटरी तभी डालना है जब आप कैमरे से रिकॉर्ड करना चाहते हैं। यहाँ पे ऑन ऑफ का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप स्मार्टफोन से कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसको नीचे रखने दें। अगर आप कैमरे से कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसको ऊपर कर दीजिए। कैमरे में कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे इसको इसे ओपन करना होता है और यहाँ पे एक सेल डालना होता है। लेकिन फ़िलहाल अभी हम स्मार्टफोन से कनेक्ट कर रहे हैं तो अभी हम कुछ सेल यूज़ नहीं कर रहे हैं इसमें। अभी आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, ये विदाउट माइक्रोफोन है। आप समझ सकते हैं, आप फील कर सकते हैं ये आवाज़ थोड़ी डिस्टेंस से आ रही है और इतना क्लियर नहीं है। अब जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं ये बोया माइक से रिकॉर्ड किया गया है। आप देख सकते हैं कितना लाउड एंड क्लियर आवाज़ आ रहा है। अभी आपको दूसरे माइक से रिकॉर्ड करके दिखाएंगे जो नॉर्मल ईयरफोन वाला होता है। अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड किया गया है एक नॉर्मल ईयरफोन से। आप आसानी से पता लगा सकते हैं कि कितना फ़र्क आ रहा है आवाज़ की क्वालिटी में। अब तो आपने देख ही लिया कि ये माइक्रोफोन जो है नॉइज़ रिडक्शन करने के साथ साथ बहुत अच्छी क्वालिटी का आवाज़ भी रिकॉर्ड करता है। अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं या फिर नए यूट्यूब चैनल ओपन करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपके लिए ये रिकमेंडेड। ये माइक्रोफोन सिर्फ ऊपर से आवाज़ रिकॉर्ड नहीं कर रहा, ये 360 डिग्री से आवाज़ रिकॉर्ड करता है। हाँ, थोड़ा पैसा तो इन्वेस्ट करना होगा लेकिन आपके वीडियो का क्वालिटी एनहांस हो जाएगी। अगर आप ये माइक्रोफोन परचेज करना चाह रहे हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं।